Assalamualaikum guys. Hava ne? Patroçuk peki. अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, इट्स मी डॉक्टर सलमान ख़ान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। आज फिर वीकेंड है, मेरा ऑफ है और हमने प्लान किया है फिर से माउंटेन्स पे जाने का, तो मैं आपके साथ भी शेयर करूंगा। जो लोग चैनल पे न्यू है, काइंडली डू सब्सक्राइब द चैनल एंड लाइक दिस वीडियो, कमेंट लाजमी करें। तो अभी मेरे साथ चले, अभी चलते हैं फुजैरा। नाम मुझे पूरा नहीं आता, लेकिन फुजैरा जा रहे हैं, देखते हैं कि कौन से वहाँ पे, और फक्कान जा रहे हैं हम। तो ये अभी हम सामान लोड कर रहे हैं अपने लिए, कुछ चीज़ें बराबर की है गाड़ी में। सेट के अलग के दा मख के शामिरा खुराक सामान दिस मेंस की शूज़ दी शाता। तो ये सारे हम 4 लोग जाएंगे, ये 3 और साथ में मैं। तो गाइस हम जा रहे हैं और फक्कान फुजैरा, वो भी जैसे जबल जैश था सेम वैसे ही लोकेशन है, लेकिन यहाँ पे एक वाटरफॉल है, बहुत ही फेमस है, तो उसको देखने के लिए जा रहे हैं। तो आपके साथ भी मैं शेयर करूँगा। सो डू सब्सक्राइब द चैनल, लाइक लाजमी करें और कमेंट भी मुझे करें, क्योंकि सारी वीडियोस ऑप्टोमेट्री और DHA रिलेटेड होती है। जस्ट वीकली ये व्लॉग होता है, तो काइंडली आप इसको भी प्रमोट किया करें। सो गाइज वी आर रेडी टू मूव। अब हम जाएंगे फुजैरा और फक्कान, और ये मेरे पीछे जितने लोग बैठे हैं, इन्होंने 2-2 घंटे बाबर देखो होगा, 2-2 घंटे इनकी तैयारी पे लगे। मैंने बोला भाई सिर्फ घूमने जा रहे हैं, लेकिन इन लोगों की तैयारी पे 1-1 घंटा 2-2 घंटा लगा है सबको, कि नहीं हमने अच्छी फ़ोटोज़ ली है। तो गाइस क्या प्लान है, क्या करोगे वहाँ पे? सिर्फ पिक्चर्स लेनी है या पिक्चर फोटोशूट वीडियोग्राफी के लिए हम बेसिकली जा रहे हैं? वीडियोग्राफी मेरे लिए ये करेंगे, ये लोग सिर्फ पिक्चर्स लेंगे और एंजॉय करेंगे। सो स्टे ट्यून गाइस।
So we just stop here for some photographs. बहुत ही प्यारी जगह है, फुल डेजर्ट है और वो पैलेस है. Chai party! तो गाइज़ वी जस्ट स्टॉप हेयर. नमाज का टाइम है यहाँ पे. मैं आप सबको बताऊँ, जो भी आप लोग टूर पे जाते हो, बाहर घूमने जाते हो, तो काइंडली नमाज कभी मत छोड़ना. तो ऑलवेज़ बी प्रिपेयर्ड. नहीं है तो आप जो भी स्पॉट्स यहाँ पे होते हैं वहाँ पे वज़ू की जगह होती है, आप वज़ू करके नमाज लाजमी पढ़ा करें. तो हम नमाज पढ़ते हैं और फिर यहाँ पे कुछ हम वीडियोग्राफी करेंगे, फ़ोटोज़ लेंगे और फिर इंशाल्लाह आगे जाएंगे. तो ये अनदर स्पॉट है फ़ोटोग्राफ़ी के लिए. लोग यहाँ पे रुकते हैं, पिक्चर्स लेते हैं क्योंकि पूरा व्यू नज़र आता है पहाड़ों का. तो अब मैं भी थोड़ी फ़ोटोज़ लेता हूँ.
सो गाइस नाउ आई एम इन शीस पार्क। इसका 5 दरम पर है टिकट है। बहुत अच्छी जगह है सारी फैमिलीज़ के लिए और बहुत ज़बरदस्त जो है आप देख सकते हो। सो गाइस एंजॉय द लॉट एट शीस पार्क। हमने खाना खाया, बहुत भूख लगी थी, बहुत इंजॉय किया।
जो लोग दुबई में हैं, अबू धाबी में हैं, बल्कि यूएई में हैं, तो मैं तो रिकमेंड करता हूँ फैमिली के लिए आप विज़िट कर सकते हैं। शीज़ पार्क फैमिली पार्क है, आप यहाँ पे बहुत इंजॉय करेंगे।
तो गाइज़ आज का व्लॉग था खोर फक्कान और फुजैरा का। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। बहुत ही अच्छे लोकेशंस हैं। फुजैरा जो है यूएई का बहुत ही ज़बरदस्त एमिरेट है। यहाँ पे सारे माउंटेंस है और स्पेशली यहाँ पे जितने भी टूरिस्ट हैं ये माउंटेंस को देखने के लिए आते हैं। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। डू सब्सक्राइब द चैनल, लाइक दिस वीडियो एंड कमेंट लाजमी करें मुझे अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है। तो ये स्पॉट था, हमें यहाँ पे पहुँचना था खोर फक्कान वाटरफॉल के लिए और हम पहुँच चुके हैं। बहुत मज़ा आया, पार्क में भी इंजॉय किया और यहाँ पे भी हमारा फाइनल डेस्टिनेशन ये था और यहाँ पे हम पहुँच गए, बहुत इंजॉय किया। अभी मैं आपको ये दिखाता हूँ, कुछ शॉट्स लेता हूँ। सो एन्जॉय द लॉट। नाउ बैक टू दुबई। घर जाएंगे अभी, तकरीबन 2 घंटे का सफ़र है दुबई टू फुजैरा।
सो गाइस ये था फक्कान और ये वाटरफॉल, तो हम इसके लिए आए थे। उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। डू सब्सक्राइब द चैनल, लाइक दिस वीडियो एंड डू कमेंट। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नई जगहों के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।